भाई लो मैं चलता हूँ, लगता है ट्रेन पर स्टेशन आ गया है। अरे मेरा भी सुन ले, अगर लड़की में ट्रेन दिखे ना तो आँख देख के लड़की मत मारना। अबे सुन, टिकट से स्टेशन भी खरीद लेना, वरना टीटी में ट्रेन फाइन मार देगा। अबे मेरा भी सुन ले, जब तक स्टेशन ट्रेन पे ना रुके तब तक पाँव पे से ट्रेन मत उतारना। अरे बस कर, बच्चा पीता हुआ दूध नहीं हूँ जो गलती पी के ट्रेन में दारू कर दूंगा।